बर्तमान देखो ये पकई बोली बाहर ये गोटे कंकड़ा थी आप लक्ष्य करते गलीगला भितर को ये ये भुड़ुका काटची मैं हाथ पूरवाटा सेफ्टी हेनी बर्तमान चलते ये गोटे मैंने गेंडा बांधिक ये पकड़ा ये पानी अच्छी मत लगे ये फाइनाल पड़ा चल तो सांगने आप देखला जो कंकड़ा बाहर बर्तमान मुझे भितर गेंडा बांधिक पकाऊँ देखा पड़ू कि नहीं बर्तमान उठे देखा पड़ी कि नहीं तो सांगने आप देखो पूरा गुड़े पूरा देखो गात भितर गली जय जगन्नाथ फ्रेंड्स वेलकम टू बैक माय न्यू ब्लॉग मैं स्वागत है आप भल थे मैं बहुत भल अच्छे आपको आउटे नुआ ब्लॉग वीडियो स्वागत करती बर्तमान समय दीपर 3:30 बजे आप देखो पागड़ा करदेला पूरा मस्त कर पूरा मेघ उठे सकाल बन रही सकाल झिपझिप होता है ना आप जानते मो चैनल 5 दिन हम टोटाल ब्लॉग अपलोड है ब्लॉग अपलोड नहबार मेन कारण हूँ आप जानते मैंने लघुचाप गोटे सृष्टि होता प्रभाव आप जानते वर्षा फर्षा होता है मैंने वर्षा फर्षा होता ब्लॉग बनाऊली मैंने जुआड़े जीवु सियाड़े वर्षा से बनाऊली आज कमी से आसली ब्लॉग बनवाई लेकिन बर्तमान समय 3:30 आज जा बिल को वर्षा जो है कंकड़ा सब प्रबल बाहर बिल में आप जानते वर्षा हेल्ले कंकड़ा बाहर वर्षा जो होता कंकड़ा सब बाहर बिल में मुझे जाइनी सांग गोटे जाइए से धरी धरिक आंची मेची गोटे कहला आम जा देखा धरवा पढ़ते कि ना तो आप ब्लॉग को कंटिन्यू करूँ ब्लॉग आगू जाबार जो मैंने भी चैनल नुआ अच्छे आगू सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करूँ मैंने जेकोसी नुआ छाड़ी आप आगे नोटिफिकेशन जो आप जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करूँ मैंने आज आम गोटे यूनिक स्टाइल कपड़ा धरवा मैंने सूता और गेंडा साहाଯ୍य आप ब्लॉग को कंटिन्यू करूँ आप पागड़ा देखिए पूरा केमती खतरनाक कर पूरा सांगने आप देखो केमती भाव पूरा मेघटा उठे रही है ना सकाल पुरु आहा 5 दिन हम पूरा कंटिन्यू पूरा झिपिर झिपिर वर्षा लगिक रही आज खाली वर्षा उठे रही है ना ये देखो जब बर्तमान मुझे छात पर अच्छी चलते बेसी देर नक आम जा बिलू को आ सूता फुटा गेंडा फेंडा खुदी खादी से नहीं कंकड़ा धरवा आ ब्लॉग में बहुत मजा मस्ती आप ब्लॉग को एंजॉय देखो जमा भी स्किप कर चलते जा बिलू तो सांगने फाइनाल देखो सूता भी पाई जाए चलते मैंने 3टा नवा 3 खंड एति बड़ छिंडे एति बड़ छिंडे पूरा 3टा नवा नहीं कि केमती कौन धरची कंकड़ा आप ब्लॉग को कंटिन्यू करते जानीपर बर्तमान चल तो सांगने फाइनाल देखो 3टा सूता पूरा छिंडी सारी बर्तमान ए चलते देखो नहीं बिल को पड़ा बिल जाकि हम केमती कौन कंकड़ा धरवे आप सब देखिए चलते जा बिलू को तो सांगने बर्तमान चलते बिलू जा बिल जाकि कंकड़ा फंडा धरिया पूरा मजा आसो चलतु पूरा यूनिक स्टाइल धरिया मैंने सूता गोटे गेंडा बांधिकी मैंने आम गोटे बिल गोटे बिल केवल बड़ बिल केवल कंकड़ा पूरा भर्ती मैंने सब गात गुड़ाक हो पानी है जो कंकड़ा बाहर बाहर बुलूँ से गात को आम गेंडा बांधि सूतार पकईदेने से कामुड़ी धरी आम उठे आने पड़े से आप ब्लॉग को कंटिन्यू करूँ केमती कौन धरी मुझे आप देखिए चलो जा तो सांगने फाइनाल आसी दल जो दल पोखरी पाखे आसी पहुँचले आप पथरटा देखिपे यही मुझे गोटे बढ़िया जिनस देखी आम गाँव जो छुटिया छुआ दीटा आसिक तार सब कौन गोटे जिन बनई कहते कौन छोट बंध जाल यहाँ आम नईर जो देखते मैंने बड़ लोक सब बंध जाल बनाती बड़ बड़ यहीटा से छोट छोट जाल बनई सब मुझे बैक कैमेरा कर देखिए सांगने आप देखते देखते सुंदर सुंदर सब बनई मैंने बढ़िया हंधर बुद्धि लगे पूरा बनई मैंने ये जी पानी जमी था ये सब जरी देकी ये सब पानी ये पास करके जाती जी माछ सब ये उठिक आस देखो बुद्धि पूरा खतरा है देखो ये भी से जाकि सफा कर पशिक देखो ये दल गुड़ा काढ़ी सब ये पानी काढ़ी सब धरती माछ एपटे भी से देखो कर नाल कर जी पानी वर्षा पानी आम जो करूँ पानी गड़िकी माछ धरबू से नाल कर जी पानी आसी गड़िकी माछ धरी देखो बुद्धि केमती पूरा खतरा है देखो तो सांगने आप देखते ये गोटे पोखरी पाख पलि आसा मैंने या गेंडा सब पाखे अच्छा चलतु 3टा गेंडा काढ़ी नहीं कि जाकि फटेकी बांधिकी आम कंकड़ा धरवा चलतु तो सांगने आप देखते ये गोटे गेंडा अच्छी ये देखते ये गोटे गेंडा यही गोटे गेंडा 2टा है आ गोटे ये अच्छी ये देखते ये गोटे 3टा गेंडा हो बर्तमान देखो नहीं कि जाकि आम फटेकी सूता धीरे बांधिकी कंकड़ा धरवा चलतु तो
तो सांग मैंने फाइनाल आसी जो बिल पूरा कंकड़ा बाहर से बिल पहुँचले आप पछपटे देखिए बिल गुड़ाक बापा बैक कैमेरा देखो गात सब होता कंकड़ा सब छोटे छोटे बड़ बड़ कंकड़ा बाहर मैंने टिके लुक देखला पुणी भितर गली होती हाथ पुरवाटा भी सेफ्टी नुहे से बर्तमान आप बैक कैमेरा कर देखिए केमती सब बाहर थे गेंडा रेड रखी आप देखा सांगने आप देखते ये गात गुड़ाक भितर सब कंकड़ा बाहर मैंने टिके लुक देखी नेला पुणी भितर गली होती देखते ये बिलटा केते गात खाली आप देखिए से भाया कंकड़ा सब ये गोटे देखते ये गात गोटे ये पूरा भर्ती पूरा देखिए थी सब गात सब कंकड़ा गात एठी गोटे मैंने भर्ती चारिआडे पूरा कंकड़ा गात खाली बिलटा देखते बर्तमान चाहते डेरी नक आम गेंडा फटैकी बांधिकी धरवा चलते सांगने आप देखते 3टा गेंडा चलते टेका साजे फटैवा फटैकी आम कंकड़ा धरवा चलते फटैया ये तो सांगने फाइनाली फटे देती बर्तमान सूता काटती चलते गोटे गोटे सूतार बांधदे बांधिकी आम पकेबा चलते ताड़ा बहुत बड़ बड़ हो सांगने फाइनाल देखो 3टा मुदी बांध देती बर्तमान देवे से गातर पकेबा एठी गोटे पकेबा ये बिल गोटे पानी अच्छे से पकेबा और अलग जगह पकेबा चलते पकाने बर्तमान ये गोटे पकेबा और 2टा ये रखा अलग जगह पकेबा बर्तमान चलते ये गातर गोटे पकेबा ये गातर गातर भलसे पूरे पकेबा देखो पके देती एटा को आम कौटी घास मास देखिए गोटे बांधदेवा ना पुणी टाणी कंकड़ा नहीं भितर को आम अन बर्तमान यहाँ गोटे घास बांधदेवा टाइट करके सांगने ये बर्तमान कम सर जाइए बर्तमान आउ गोटे जगह जा तो सांगने आप देखते ये पकई गोटे गात भितर आई सूताटा को ये बांध देती मैंने फास पकई मैंने जो कंकड़ा आसी खाइब टाणले आम उठेबा देखते गेंडा बांची ता भितर पकईदे ये देखते पकई देती रहा चलते ये 2टा नहीं अलग जगह गोटे कौटी पकेबा चलते आउ ये गोटे गात देखिए पकेबा सांगने बर्तमान चलते ये गातटा गोटे पकेबा ये देखते ये गातटा यहाँ पकईदे बर्तमान चलते यहाँ पकईदे या भितर मुझे बर्तमान पकई देती यहाँ चलते ये घास बांधदेवा फास पकईदे फास पकईदे ये देखते फास पकई देती बर्तमान आउ गोटे जगह जा जो बिलर पानी अच्छी चलते से पकेबा तो सांगने बर्तमान ये पकई बोली बाहर ये गोटे कंकड़ा थी आप लक्ष्य करते गलीगला भितर को ये देखते ये फुड़का काटची मैंने हाथ पुरवाटा सेफ्टी हेनी बर्तमान चलते ये गोटे मैंने गेंडा बांधिकी ये पकेबा ये पानी अच्छी मत लगे ये फाइनाल पड़ा चलते ये गोटे गेंडा पकेबा आम आप तो निश्चय देखिए जो भितर को गला ये टे देखा हाथ पुराने भितर को गलीज चलते आम बर्तमान गोटे सूता आनिक पकेबा चलते तो सांगने बर्तमान देखो चलते से आम गोटे पकेबा ये गेंडाटा चलते ये पकेबा ये जो फुड़का काटला ये देखो बर्तमान ये पकई देती चलता बांधिकी आम किस समय पर आसवा देखा जी पड़ी कंकड़ा तो सांगने तो आप तो देखले सब फाइनाल पड़ जाइए जावानी आउ टे आम बुली बालिक आस सारिकी आउ टे जा चलते ये मो जूता अच्छी जो पानी पकई कंकड़ा से थाऊ बर्तमान आम चलते कड़े बुली बालिक आसवा आस सारिकी देखा सब उठे पड़ती ना आग तो ये पानी जो पड़े से उठेबा मैंने ये कंकड़ा था से गातर मुझे लक्ष्य करनी ये फाइनाल कंकड़ा भाषुला आप भी देखिए सडल मुझे गनी गात भर गलीगला यहीटा आम आगर देखा सब आड़े देखा मुझे बुली बालिक आस सारिक आप देखा ये बुलवा कड़े जा बंधु देखो आप सांगने फाइनाल बर्तमान मुझे बुली बालिक आस सारी मैंने पकड़ा भितर मैंने बर्तमान समय 6 मिनट 7 मिनट बीती सारा बर्तमान चलते उठेबा उठे देखा पड़ती ना चलते बर्तमान उठेबा आगर ये पानी जो बसई बर्तमान ये आगर उठेबा जड़े उठेबा कथा उठेबा चलते
तो सांगने फाइनाली मैं आस जाए गात पाक ये बर्तमान तो उठे देखा पड़ी ना मो हाथ गोटे कंटा गलगला देख बर्तमान सूता तो कहीं खाड़ खाड़ जना पड़नी बर्तमान उठे देखा पड़ी ना तो सांगने आप देखो पूरा गुड़े पूरा देखो गात भर गली जाता ये देखो पूरा देखो गुड़े कामुड़ी धरचे देखो एटी बर्तमान देखो ये गोटे पूरा पड़ जाए फाइनाल बर्तमान हेटिकी जी हेटी देखा उठी पड़े कामुड़ी केमती धरचे गेंडा को आप देखो केमती गेंडा कामुड़ी पूरा धरचे बर्तमान से गात दुटा पाख जी हेटी उठे देखा आम पड़ी ना कहते ये गोटे कंकड़ा थी पास कर मुझे देखी बर्तमान यहाँ ये रखीदे आम आर गात पाख जा चलत यहाँ चलो गोटे दौड़ बांधिकी नहीं जा पुणी खसी पड़ो जीव चलतु सांगने आप तो देखले गोटे पड़ती बर्तमान सूतार खोलिकी भी रखीदे सांगने फाइनाल देखो ये गात पाख आस जाए सुतुल तो पकई कहीं खाड़ जना पड़नी देखो यहाँ तुम किसी खाए ना यहाँ से अच्छी आप देखूँ यहाँ कहीं पड़ी ना यहाँ पकईदे पड़िया आरटा पाखर चलते आसवा आर ये कौट पकईले आरटा आप देखो ये पकईले यहीटा सांगने देखो यहीटा कामुड़ी धरची पूरा देखो यहाँ कामुड़ी धरला पूरा छाड़देला देखो सूतार पूरा खाड़ होता देखो छाड़ देती एटा को ये पकईदे आम जा यहाँ तो ये था ये पड़ था बर्तमान तो सेटा भी पकई कंकड़ा गोटे सुतुला कौट बांधा सांगने बर्तमान चलते से दुटा से पड़ता यहाँ चल नहीं गोटे तो पड़ा चलते नहीं घर को जा चलते सांगने बर्तमान से मुझे देखो घरे पहुँच जाइए आज धुआ धुई पूरा फ्रेश हो सारी तो आज ब्लॉग गुटा हूँ ये एंड कर आज ब्लॉग गुटा आपको केमती लगे कमेंट करके कहे आ ब्लॉग गुटा को लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और सांगना पाखु शेयर करेंगे रोचे जय जगन्नाथ पुणी देखा काली नुआ ब्लॉग रे।